संत चरण अब संत के चरण कौन से अब तुम्हें ली ये चरण चरण तो है लेकिन जहाँ जहाँ तक आध्यात्मिक खोज है संतों के की, कीर्तनकारों की और कथाकारों की आध्यात्मिक खोज ये है कि संत जैसे आचरण करते हैं ऐसा आचरण अपने जीवन में उतर जाए तो तो वासना का बीजों का नाश हो रहा रहना नहीं संतचरण आचरण चाहिए आचरण जीवन में बहुत और आचरण करने के लिए चांगला आचरण वाला मनुष्य संग पाइजे बिना आचरण नहीं मिल हाँ नहीं तो तुम्हें इकड़े शराब के ठेके पे कोई जाया जुवे के अड्डे पे कोई डे आचरण वाला नहीं अच्छा व्यक्ति प्रातःकाल नित्य प्रातःकाल उठ कर भगवान का भजन चिंतन कर, करे ऐसे व्यक्ति का संग करो और हर वक्त हरि की चर्चा के बिना कुछ ना करो मैं बस्ती पे महाराज जी पड़ेगा वो यही बोलता हूँ तुमचे किती शेती आहे तुमचं किती गाय आहे ते काय मला जरूरत नाही केवळ वस्तीवर भोजन करायचं वस्तीवर भजन करायचं हेच माझं काम आहे तिसरं कामच नाही बस काय आपलं काम नाही ते काम सगळं लोकांना देवाने वाटून टाकलं माझ्या वाट्यात हे दिलं दुसरं काय दिलंच बस चिंतन करायचं आज मी बहुत खुश हो गे तो आज मी हो बहुत बहुत को मी क्या आशीर्वाद महाराज जी उच्च कोटी संत के शिष्य आहे नारायणगिरी महाराज आ, और वो नारायणगिर महाराज ऐसे उच्च कोटि के संत होने के बाद महान संत और संत की महानता देखो फार मोटे गाड़ी बसले ले तो मोटा संत होता है महान संत के लक्षण क्या है वो नारायणगिर महाराज जी से सीखे एक बार मैं गेट बेटा और गेलू ये महाराज जी छोटे थे महाराज और मैं गाड़ी में गेलू गाड़ी में उनके साथ बातचीत करके जलपान करने के बाद जब मैं गाड़ी में बैठा महाराज जी गाड़ी में बिठाने के लिए दरवाजा बंद करने के लिए आए ये साधु का मोठापन खंडारे में सप्ताह था खंडारा में 25 फुट ऊंचा पंड मंडप लग लगा हुआ था व्यासपीठ बना हुआ था महाराज जी का और वहाँ पर सभी महाराज जी के जितने शिष्य सब सड़क पाठी मर्ग अरे हमें कुछ नहीं लेकिन आपने ले रपुर ठेवले ठेवले कने मारा अपने पास बिठाया और इतने लाउड स्पीकर में लाखों आदमियों के बीच में कहा हरियाणा से हमारे मित्र आए हैं ये बड़पन ऐसा होगा अरे क्या है हमारी क्या औकात है हम क्या है उनके आगे जैसे महाराज जी ने कहा कि भगवान के मनुष्य इतना कितनी भी हमारे में सुंदरता नहीं हमारे में प्यार नहीं प्रेम नहीं और उनके बराबर तो हम कुछ भी नहीं है लेकिन संत रामायण में चौपाई है तीन मारे सब ही मानो प्रद आप भरत प्राण सम मते प्राणी दूसरे को सम्मान देना ऐसा व्यक्ति अपने आप को पीछे रखना और दूसरों को सम्मानित करना ऐसा व्यक्ति है भरत मुझे अपने प्राणों से भी प्रिय है ये नारायणगी महाराज के अंदर गुण थे राज इसलिए आज आज वो आज भी वो भी पूजे जाते हैं हमेशा के लिए सूर्य चंद्रमा रहेंगे तब तक ऐसे संत पूजे जाते हैं और ये तो महाराज आप देखो ना आपने तुकार तो महाराज जी के शरीर को देखा नहीं किसको देखा आपने उनके वाणी को देखा और वो वाणी हमें ये सदमार्ग दिखा देती है अब तुकार तो महाराज आज नहीं साढ़े चार सौ साल हो गए तीन चार सौ चार सौ वर्ष हो गए आज भी कितने आदर के साथ जाते लोग प्रदर्शन करते हैं कितना आनंद है जीवन ऐसा होना चाहिए हम रहे ना रहे लेकिन कीर्ति के रूप में नहीं ऐसे ऐसा आचरण ऐसा आचरण हो कि लोग हमारे पीछे भी याद करते रहे और दूसरा कुछ नहीं संसार में कितने आए कितने के लिए कई विचार का विचारू न था परंतु संत जो है संत तुकार महाराज इन्होंने ऐसा जीवन और मैं एक दिन महाराज कुरुक्षेत्र में चारों शंकराचार्य और बड़े बड़े महामंडलेश्वर थे वैष्णव संप्रदाय के थे संन्यास संप्रदाय के थे सभी थे तो उसमें एक शंकराचार्य जी थे दौर का पीठ के अब के, चले गए उन्होंने तुकार महाराज की चर्चा चलाई संसार में कहने लगे तीन संत ऐसे हुए जिनके शरीर का नहीं पता लगा चैतन्य महाप्रभु के शरीर का कुछ नहीं पता लगा कैसे गए उनके मुख से सुना और मेरा भाई के शरीर का कोई पता नहीं लगा किधर गए और संत तुकाराम महाराज सदेह वैकुंठ चले गए संसार के अंदर वहां में, जब में उन्होंने वो कुरुक्षेत्र में संत तुकाराम महाराज का नाम लिया में पानी आया महाराज कैसा जीवन होगा वो क्या, क्या उनकी जीव जीवन जीने की जीने की कैसी कला होगी केवल चिट्ठी ही परमेश्वर था और कुछ नहीं जब हमारे चित्त में हमारे हृदय में भगवान होगा हर वक्त आगे पाए पा, बाएं सब आपके जी के साथ भगवान रहेगा चिंता करने का कोई विषय नहीं लेकिन सोड़श काम करो लगन हाँ तो ये काम कि आपका वर्तमान संभाल कर छेवा वर्तमान तीन प्रकार के कर्म होते महाराज प्रारब्ध कर्म संचित कर्म और क्रियामाण कर्म तर क्रियामाण ये सारे पैदा होते क्रियामाण कर्म वर्तमान में होते है वर्तमान में चांगलं काम करायचं चा। तो तुमचं भूतकाळ भी चांगला भविष्य भी चांगलं बाकी काय बोलश्या फिराम भगवान की